स्वागत आपका राणा फैमिली चैनल पर। मेरा नाम है सुनील। आज हमारा शिमला में फर्स्ट डे है। हम कल ही शिमला आए थे। आज से 20 दिन पहले ही हम शिमला आके गए थे। तब हम जाखू मंदिर, एडवेंचर पार्क, ये देखिए कितनी ज़्यादा धुंध है, कुछ भी नहीं दिख रहा है आगे, और शीशे के ऊपर भी फॉग जमा हो रहा है। चलिए अब हम पहुंच चुके हैं नेचर पार्क, हिमालयन नेचर पार्क कुफरी। अभी हम जा रहे हैं अंदर। यहाँ 50 रुपये एक बंदे की टिकट है। बच्चे की कोई टिकट नहीं है, सिर्फ बड़ों की 50 रुपये टिकट है। ये ऊपर हिमाचली टोपी वगैरह आप कुछ भी खरीद सकते हो। जो हिमाचल का सामान खरीदने में इंटरेस्टेड हो वो ऊपर खरीद सकता है। ये देखिए हिरने बिल्कुल ही असली लगता है, और मैस भी। ये देखिए चिड़िया, तोते, कबूतर, बहुत कुछ है यहाँ, बत्तख, बारहसिंगा, बहुत कुछ लगाया हुआ है। ये लग तो बिल्कुल असली की तरह लग रहे हैं, पर लग रहा है कि ये बनाए हुए हैं। कबूतर, चिट्टा कबूतर भी है यहाँ, बहुत कुछ है। ये देखिए बोदड़, मोर, बारहसिंग, ये सारे यहाँ जानवर लगाए हुए हैं जो जो इसके अंदर होंगे पार्क के। वो यहाँ उनकी, या आप सोच लीजिए असली है या नकली है, हमें पता नहीं, पर लगाए हुए हैं यहाँ बना के इन्होंने। कई चीज़ें ऐसी है जो हमने ज़िंदगी में भी नहीं देखी, पर आज देख रहे हैं, हमें बहुत खुशी हो रही है।
वीडियो हमने थोड़ी जल्दी जल्दी बनाई हुई है और थोड़ी सी स्पीड भी बढ़ाई हुई है, क्योंकि एक तो बारिश आने वाली थी, दूसरी वीडियो बहुत लंबी हो चुकी थी 25-30 मिनट की, इसलिए हमने उसे कम करने के लिए थोड़ी सी स्पीड भी बढ़ाई, क्योंकि आपको पूरे जानवर भी दिखें और कोई कट भी ना हो वीडियो, इसलिए हमने इसकी थोड़ी सी स्पीड बढ़ाई हुई है।